ये बात हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा आम है। कहते हैं कि यनसौनल फ़िअल व यतमस्सकून बिरद्दतिल फ़िअल। लोग अपना किया धरा, अपनी सोच ज़्यादतियाँ भी उनको नज़रअंदाज करेंगे और उनको भूल जाएंगे, गोया कि उन्होंने कुछ किया ही नहीं। और सामने वाले का रद्द अमल जो कि उसने अपने दिफा में किया, अपनी बचत के लिए किया, अपनी इज्जत बचाने के लिए किया, लोग उसको पकड़ लेते हैं और उस पर रिएक्ट करते हैं और उस पर उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाते हैं। तो गोया कि ये कह लें कि हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता।